सर्दी खांसी और जुखाम से हैं परेशान, अपनाएं ये घरेलू नुस्खे और जानें वैज्ञानिक कारण। सर्दी खांसी और जुखाम आम समस्याएं हैं जो हमें ठंड के मौसम में अपनी चपेट में ले लेती हैं। इन समस्याओं का सामना करने के लिए बहुत से घरेलू नुस्खे मौजूद हैं। यहाँ हम कुछ ऐसे नुस्खे बता रहे हैं जिनका वैज्ञानिक कारण भी है। अदरक और शहद। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो खांसी और जुखाम को कम करने में मदद करती हैं। वहीं शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो इन्फेक्शन को कम करने में मदद करते हैं। इसके साथ आप तुलसी की चाय भी ले सकते हैं। तुलसी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो सर्दी और जुखाम के कारण होने वाले इन्फेक्शन को कम करती है। गर्म पानी और नमक के गरारे गले की खुजली और इन्फेक्शन को कम करने में मदद करते हैं और यह खांसी और जुखाम के लिए आरामदायक हैं। हल्दी वाले दूध पिएं। हल्दी वाले दूध में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो सर्दी खांसी के लिए उपयुक्त होती हैं। विटामिन सी युक्त आहार लें। विटामिन सी से इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूती मिलती है और इसके साथ ही वह आपको सर्दी और जुखाम के लिए संरक्षित करता है।